अजियो सीधा सो जाओ, जनरेटर क्यों चला रहे हैं? बीवी शादी से पहले आई कांट स्लीप विदाउट यू एंड शादी के बाद आई कांट स्लीप बिकॉज ऑफ यू। जोक्स अपार्ट, स्नोरिंग और खराटे का मतलब बॉडी की हवा बंद हो रही है। रीजंस फॉर खराटे, नेसल ब्लॉकेज, ओवरवेट, स्लीपिंग एंड बैक एंड स्लीप एपनिया बहुत ही डेंजरस होती है। कुछ देर के लिए आपकी सांस रुक जाती है। खराटे का सोल्यूशन क्या है? थोड़ा पेट कम करो और रात में लेट खाना छोड़ दो और एक साइड पे सो जाओ। स्नोरिंग इज फनी अंटिल इट्स नॉट। सेव योर मैरिज, फिक्स योर स्नोर।